इसमें क्या इफेक्ट है पेन में? अति तुसी ऑलमाइटी। देखो मैं सच बताऊं, मेरे को समझ आ गया। देखो तुम लोग रील कट करना जितने भी एडिटर देख रहे हो, और उसमें पीछे ना ये वाला साउंड इफेक्ट डाल देना, क्योंकि पेन को इन लोगों ने कोई साउंड इफेक्ट दिया ही नहीं है, तो हम देंगे अति तुसी ऑलमाइटी। ओके समझ गया बाकी लोग। और अब अस्सी तुस्सी ऑलमाइटी पुसी।